हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्नो साजिद। और आज मैं आपको पीसी बिल्ड करना सिखाऊंगा। एक हाई एंड गेमिंग पीसी, एडिटिंग पीसी, स्ट्रीमिंग पीसी आप कैसे बिल्ड कर सकते हो, इसके लिए आपको क्या क्या कंपोनेंट चाहिए और हर एक कंपोनेंट का काम क्या है, मैं सब कुछ आज इस वीडियो के अंदर आपको सिखाने वाला हूँ। और पीसी बिल्ड हो जाने के बाद आपको क्या क्या करना है ताकि आप अपना पूरा सिस्टम रेडी कर सको, मैं सब कुछ आज आपको सिखाने वाला हूँ। तो अगर आप फर्स्ट टाइम पीसी बिल्ड करना चाहते हो लेकिन आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, या फिर अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, तो कोई टेंशन नहीं है, आप इस वीडियो को पूरा देखो। मैं आपको इस वीडियो में पूरा के पूरा डिटेल्स में समझाने वाला हूँ। तो अगर आप पीसी बिल्ड के बारे में इंटरेस्टेड हो या फिर अगर आप नॉलेज गेन करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए। अगर आप में भी नॉलेज गेन करने का पागलपन है, इफ़ यू वांट टू लर्न समथिंग न्यू, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को भी प्रेस कर दो और इस वीडियो को भी लाइक करो अगर आपको पसंद आता है तो सबसे पहले बात करते हैं आपको पीसी बिल्ड करने के लिए क्या क्या कंपोनेंट चाहिए और क्यों चाहिए। अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में नॉलेज है, अगर आपको सिर्फ पीसी बिल्ड सीखना है तो अभी आप इस वीडियो को इस टाइम पे स्किप करो। यहाँ से मैंने आपको पीसी बिल्ड कैसे करते हैं वो समझाया। तो सबसे पहले बात करते हैं पीसी बिल्ड करने के लिए आपको क्या क्या कंपोनेंट चाहिए और हर एक कंपोनेंट का काम क्या होता है। पीसी बिल्ड यानी कि मैं सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर सिस्टम की बात कर रहा हूँ, यानी कि इस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। इट्स नॉट CPU, इसको CPU मत बोला करो, ये CPU नहीं है, ये है आपका कैबिनेट। और इसके अंदर सारे जो भी कंपोनेंट होता है वो इसके अंदर इंसर्ट करना पड़ता है, देन दिस थिंग बिकम्स योर कंप्यूटर सिस्टम। इट्स नॉट CPU, ओके। CPU क्या होता है मैं थोड़ी देर में आपसे बात करता हूँ उसके बारे में। तो ये है आपका कंप्यूटर सिस्टम। अभी जो भी इनपुट डिवाइस आउटपुट डिवाइस होता है वो इसके साथ कनेक्ट करना पड़ता है, देन एक कंप्यूटर सिस्टम, एक पीसी पूरा के पूरा रेडी होता है। अगर आपको नहीं पता इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होता है, तो इनपुट डिवाइस होता है जिस डिवाइस की मदद से हम कंप्यूटर पे कोई डेटा इनपुट करते हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस, वेबकैम, ये सब होता है इनपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस क्या होता है जिससे हम कंप्यूटर से आउटपुट लेते हैं, जैसे मॉनिटर, स्पीकर, हेडफोन, ये सब होता है आउटपुट डिवाइस। तो अभी बात करते हैं आपको क्या क्या कंपोनेंट चाहिए और क्यों चाहिए। सबसे पहले आपको चाहिए CPU, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। कंप्यूटर का जो भी ऑपरेशन होता है वो इसके अंदर होता है और ये है बेसिकली कंप्यूटर का ब्रेन। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ Ryzen 5 3600, मैं Ryzen के यूज़ कर रहा हूँ, Ryzen 5 3600 के यूज़ कर रहा हूँ। अगर आपको ये जानना है दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक, अगर आपको ये जानना है फिर भी तो मेरा माई फर्स्ट गेमिंग प्लस एडिटिंग प्लस स्ट्रीमिंग पीसी वाला वीडियो देख लो, वहाँ पे मैंने आपको क्लियरली समझाया। मैं Ryzen के यूज़ कर रहा हूँ, दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक, ओके। तो CPU होता है कंप्यूटर का ब्रेन और CPU बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है, तो उसको कूल रखने के लिए आपको चाहिए कूलर। तो CPU के साथ स्टॉक कूलर आता है। अगर आप इंटेल का CPU यूज़ करते हो तो आपको डिफरेंट कूलर लेना होगा, क्योंकि इंटेल का जो स्टॉक कूलर आता है उसके साथ पैकेट के साथ जो कूलर आता है वो इतना भी अच्छा नहीं होता है, तो आपको अलग से स्टॉक कूलर लेना पड़ेगा। और अगर आप Ryzen का प्रोसेसर लेते हो तो Ryzen के प्रोसेसर के साथ जो स्टॉक कूलर आता है वो काफ़ी अच्छा होता है, तो आप वो यूज़ कर सकते हो। अभी थोड़ी बात कर लेते हैं वाटर कूलिंग के बारे में। अगर आप अपने CPU को ओवरक्लॉक करते हो, जैसे मेरा जो CPU है मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ Ryzen 5 3600, उसका जो क्लॉक स्पीड है वो है 4.2 GHz। अगर आप उसको और भी ज़्यादा पुश करना चाहते हो 4.4 GHz 4.5 GHz तक अगर आप उसको ओवरक्लॉक करते हो तो ये और भी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है, और वो हीट ये जो स्टॉक कूलर आता है उसके साथ वो हैंडल नहीं कर पाएगा, वो उसको कूल नहीं कर पाएगा। तो उसके लिए आपको चाहिए वाटर कूलिंग। ये एक डिफरेंट टॉपिक है, काफ़ी ज़्यादा एडवांस लेवल है। आप अगर नया पीसी बिल्ड कर रहे हो, अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो आप ओवरक्लॉकिंग मत करो, इससे आप अपनी CPU खो सकते हो। सो ओवरक्लॉक मत करो इफ़ यू डोंट हैव इनफ नॉलेज। और CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको प्रोसेसर भी बोलते हैं। तो बेसिकली CPU ये होता है, इसको CPU नहीं बोलते, ठीक है। नंबर 2, आपको चाहिए मेमोरी। मेमोरी का दो पोर्शन होता है, एक होता है प्राइमरी मेमोरी, दूसरा होता है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी बेसिकली दो टाइप का होता है, रैम और रोम। रोम के बारे में मैं यहाँ पे बात नहीं करने वाला हूँ, दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक एंड एडवांस टॉपिक। अगर आपको जानना है तो कमेंट करो, मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। तो रैम के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। रैम यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसका नाम से ही पता चलता है कि ये कंप्यूटर का मेमोरी है, लेकिन इसका कुछ गजनी वाला सीन है। मतलब जब तक इसमें इलेक्ट्रिसिटी है, मतलब जब तक कंप्यूटर ऑन है तब तक इसके अंदर डेटा रहेगा। जब कंप्यूटर ऑफ हो जाएगा यानी कि कोई भी पावर कट होगा, इसके अंदर जो भी डेटा रहेगा वो सब डिलीट हो जाएगा। तो ये है रैम। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ कॉर्सेयर का 3000 MHz वाला 8 GB का 2 रैम, यानी कि टोटल 16 GB ऑफ रैम। तो आप समझ गए होंगे कि रैम के अंदर जो डेटा स्टोर होता है वो टेम्परेरी होता है, परमानेंटली नहीं होता। लेकिन हमारे कंप्यूटर सिस्टम में हमें परमानेंटली भी डेटा स्टोर करना है, तो उसके लिए हमें चाहिए सेकेंडरी मेमोरी। हम सेकेंडरी मेमोरी के लिए क्या यूज़ करते हैं, हार्ड डिस्क, SSD, NVMe, M.2 SSD, M.2 SSD, ये सब कुछ। थोड़ा सा भी अगर आप हाई एंड पीसी बनाते हो तो आपको ऑब्वियसली एक SSD यूज़ करना चाहिए। अगर आप और भी ज़्यादा हाई एंड पीसी बनाते हो तो आपको NVMe, M.2 SSD यूज़ करना चाहिए। NVMe, M.2 SSD, M.2 SSD, हार्ड डिस्क, इन सब चीज़ों के बारे में अगर आपको डिटेल्स में जानना है कमेंट करो, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा।
ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ 256 GB का एक NVMe M.2 SSD, जिसका रीड एंड राइट स्पीड बहुत ज़्यादा होता है। इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम, अगर आप गेम खेलना चाहते हो तो गेम इसमें इंस्टॉल कर सकते हो, मतलब जो भी प्रोग्राम आपको हमेशा यूज़ करना है वो सब आप NVMe M.2 SSD के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो या फिर उसके अंदर आप रख सकते हो। और इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है, तो ऑब्वियसली हमें और भी ज़्यादा स्टोरेज चाहिए होगा, 2 TB, 3 TB, 5 TB, 10 TB, लेकिन वो सब हम SSD या फिर NVMe M.2 SSD यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है। तो इसके लिए हम हार्ड डिस्क भी यूज़ करने वाले हैं। मैं यहाँ पे 2 TB का एक हार्ड डिस्क यूज़ करने वाला हूँ। नंबर 3, आपको चाहिए ग्राफिक्स कार्ड। अगर आप वीडियो रिलेटेड काम करते हो या फिर अगर आप गेम खेलते हो तो आपको ऑब्वियसली ग्राफिक्स कार्ड चाहिए। ज़्यादातर CPU में इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड आता है, लेकिन वो हैवी टास्क के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट नहीं है। परफेक्ट छोड़ो, बिल्कुल भी सही नहीं है, तो आपको अलग से ग्राफिक्स कार्ड लेना पड़ेगा। ये अपने आप ही एक कंप्यूटर सिस्टम है। ग्राफिक्स कार्ड का भी एक प्रोसेसर होता है, GPU ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट बोलते हैं इसको। इसके अंदर रैम भी होता है जिसको VRAM बोलते हैं। इसके अंदर फ़ैन भी लगे होते हैं। तो आप समझ सकते हो ये अपने आप ही एक पूरा के पूरा सिस्टम होता है ग्राफिक्स कार्ड। तो इसके लिए इसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा होता है। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ MSI का NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti OC एडिशन 6 GB का ग्राफिक्स कार्ड। नंबर 4, अभी मैंने आपको जो भी ये सब कंपोनेंट बताया वो सब कहीं पे रख के तो कनेक्ट करना पड़ेगा आपस में। तो इसके लिए हमें चाहिए मदरबोर्ड। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ MSI का B450M Pro VDH Plus मदरबोर्ड। मदरबोर्ड में ये सब कंपोनेंट इंसर्ट करना पड़ता है और मदरबोर्ड में IO शील्ड होता है। IO शील्ड यानी कि इनपुट आउटपुट शील्ड। मैंने आपको पहले बता दिया इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होता है। तो इनपुट आउटपुट डिवाइस जो भी कनेक्ट करना पड़ता है वो मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट होता है। तो इसके लिए हमें चाहिए मदरबोर्ड, ठीक है। नंबर 5, अभी इन सारे कंपोनेंट को चाहिए पावर। आपको पता है कोई भी इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट पावर के बिना काम नहीं करता है, तो आपको पावर देने की ज़रूरत है। हमें चाहिए PSU यानी कि पावर सप्लाई यूनिट, इसको SMPS भी बोलते हैं। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ कॉर्सर का CX550। ये 550 वाट का पावर सप्लाई करता है। और आपके कंप्यूटर सिस्टम को कितनी वाट की पावर चाहिए वो अगर आपको जानना है कैसे कैलकुलेट करते हैं तो कुछ ही दिनों में वो वीडियो भी अपलोड हो जाएगा, तो आप यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हो। अभी बेसिकली आपका कंप्यूटर सिस्टम रेडी हो चुका है। इन सारी कंपोनेंट को यूज़ करके आप अपने कंप्यूटर सिस्टम बना सकते हो, लेकिन आपको ऑब्वियसली एक ऑर्गेनाइज तरीके से आपका कंप्यूटर सिस्टम बिल्ड करना है। फॉर दैट वी नीड कैबिनेट, जिसको आप लोग CPU बोलते हो। एक्चुअली इट्स कॉल्ड कैबिनेट। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ कॉर्सर का स्पेक 01 गेमिंग कैबिनेट। और कैबिनेट का अंदर क्या होता है, बेसिकली सारे कंपोनेंट कैबिनेट के अंदर होता है। मदरबोर्ड का जो IO शील्ड होता है वो कैबिनेट के पीछे की तरफ उसका जगह होता है, वहाँ से आप इनपुट आउटपुट डिवाइस कनेक्ट करते हो, जो भी डिवाइस आपको कनेक्ट करना है। और इसके सामने फ्रंट पैनल होता है, तो वहाँ पे भी इनपुट आउटपुट डिवाइस इंसर्ट करने का भी जगह होता है। तो ये है कैबिनेट। एंड आफ्टर बिल्डिंग दिस PC, दिस होल थिंग बिकम्स योर कंप्यूटर सिस्टम, नॉट CPU। एंड रिमेंबर CPU इज जस्ट दिस लिटिल बट वेरी पावरफुल थिंग। तो ये हो गया सारे कंपोनेंट का इंट्रोडक्शन। इससे आप अपनी PC बिल्ड कर सकते हो। और इसके अलावा भी आप कुछ और एडिशनल चीज़ें ऐड कर सकते हो इसमें, जैसे CD DVD रीडर एंड राइटर आजकल कोई यूज़ नहीं करता है। अगर आप चाहते हो तो आप वो यूज़ कर सकते हो, आप वो इसमें इंसर्ट कर सकते हो। अगर आपके घर पे ब्रॉडबैंड है तो आप LAN केबल के थ्रू इसमें इंटरनेट यूज़ कर सकते हो। और अगर आपके पास ब्रॉडबैंड नहीं है, आप Jio-Fi या फिर नॉर्मल फ़ोन से आप हॉटस्पॉट ऑन करके इंटरनेट करते हो, तो आप अपने कंप्यूटर पे वाईफाई एडाप्टर आपको चाहिए। उसके लिए मदरबोर्ड में PCI एक्सप्रेस स्लॉट होता है, जहाँ पे आप वाईफाई कार्ड या नेटवर्क कार्ड लगा सकते हो। कुछ मदरबोर्ड में बाय डिफ़ॉल्ट आता है, लेकिन उन सारे मदरबोर्ड्स का प्राइस बहुत ज़्यादा होता है और नेटवर्क कार्ड का भी प्राइस थोड़ा ज़्यादा होता है। तो अगर आप सस्ते में ये करना चाहते हो तो आप सिंपल नॉर्मल USB वाईफाई एडाप्टर यूज़ कर सकते हो। इसका रिव्यू भी बहुत जल्द इस चैनल पे आएगा, सब्सक्राइब कर दो। इसके अलावा आप फ़ैन यूज़ कर सकते हो, बल्कि आपको फ़ैन यूज़ करना चाहिए क्योंकि गेमिंग कंप्यूटर बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया माई फास्ट गेमिंग प्लस एडिटिंग प्लस स्ट्रीमिंग PC वाला वीडियो में। गेमिंग PC बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करते हैं, तो उन सारे हीट्स को बाहर निकलना है, तो एक एयर फ्लो मेंटेन करना है, उसके लिए आपको फ़ैन चाहिए। तो फ़ैन आप यूज़ कर सकते हो। मैं यहाँ पे 4 फ़ैन यूज़ करने वाला हूँ। और फ़ैन को कनेक्ट करने के लिए 2 पिन कनेक्टर होता है, 3 पिन कनेक्टर होता है, 4 पिन कनेक्टर होता है, मोलेक्स कनेक्टर भी होता है। मैं आपको सिंपल वे में समझा देता हूँ कि एक फ़ैन को स्पिन करने के लिए एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव 2 पोल चाहिए होता है, तो 2 पिन कनेक्टर उससे हो जाता है। लेकिन मदरबोर्ड में फ़ैन कनेक्ट करने का 4 पिन कनेक्टर होता है। तो उसमें क्या क्या होता है, पॉजिटिव होता है, नेगेटिव होता है, उसके साथ साथ एक सेंसर होता है और एक स्पीड कंट्रोल करने का भी ऑप्शन होता है। तो जिस फ़ैन में 4 पिन कनेक्टर होता है, उसका फ़ैन का जो RPM होता है वो आप अपने मदरबोर्ड के सॉफ्टवेयर से कंट्रोल कर सकते हो। एक और चीज़ आप इसमें कर सकते हो, RGB लाइट आप इसमें लगा सकते हो। बल्कि गेमिंग कंप्यूटर है तो हर कोई इसमें RGB लाइट लगाता है। आजकल हर एक कंपोनेंट RGB आते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता दिया। रैम, ग्राफिक्स कार्ड, CPU,
सॉरी एस एम पी एस का जो 24 पिन कनेक्टर होता है वो सब RGB होता है, उसका प्राइस बहुत ज़्यादा होता है एंड परफॉर्मेंस के साथ उसका कोई भी लेना देना नहीं होता है, परफॉर्मेंस सेम ही होता है, बेकार में पैसों का बर्बादी होता है, लेकिन दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 150 से 200 रुपये के अंदर ये वाला जो मैंने PC बिल्ड किया इसमें मैंने वो RGB लगाया। मैंने पिछली वीडियो में आपको डिटेल्स में दिखा दिया। अगर आपको डिटेल्स में जानना है कैसे करना है वो वाला पोर्शन तो आप कमेंट करो, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। तो मैंने आपको सारे कंपोनेंट के बारे में बता दिया कि आपको एक PC बिल्ड करने के लिए क्या क्या कंपोनेंट चाहिए, लेकिन इससे सिर्फ और सिर्फ आपका कंप्यूटर सिस्टम बिल्ड होगा। मतलब ये वाला जो पोर्शन होता है जिसको आप लोग CPU बोलते हो, डोंट से दैट अगेन, ओके, तो ये सिर्फ बिल्ड होगा। अभी इसके साथ आपको इनपुट आउटपुट डिवाइस कनेक्ट करना है, नहीं तो आप ऑपरेट कैसे करोगे, राइट। तो इनपुट डिवाइस के लिए यहाँ पे आपको चाहिए बेसिक जो है वो है कीबोर्ड और माउस, और आउटपुट डिवाइस के लिए आपको चाहिए एक मॉनिटर, सिंपल। तो चलो अभी PC बिल्ड करते, लेट्स गो। अब PC बिल्ड शुरू करने से पहले आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लो। ये है आपका कैबिनेट, सारे कंपोनेंट इसमें आपको इंसर्ट करना पड़ता है। मॉडर्न जो भी गेमिंग कैबिनेट आता है सबका पैटर्न कुछ इस तरह से ही होता है। ये है इसका फ्रंट पैनल, इसमें पावर ऑन ऑफ बटन, रीसेट बटन, USB पोर्ट, हेडफोन माइक्रोफोन इंसर्ट करने का पोर्ट, ये सब होता है। एक्सपेंसिव कैबिनेट जो होता है उसमें और भी चीज़ें होती है, जैसे अगर RGB कैबिनेट हुआ तो उसमें RGB कंट्रोलर होता है, फैन कंट्रोलर होता है। कुछ कैबिनेट में CD DVD रीडर एंड राइटर लगाने का भी जगह होता है। गेमिंग कैबिनेट में फैन इंस्टॉल करने का भी जगह होता है। कुछ कैबिनेट के साथ फैन भी ऑलरेडी प्री बिल्ट आता है। अब अगर आप कैबिनेट को खोलोगे तो इसके अंदर आपको अलग अलग सेक्शन दिखेगा। कैबिनेट का मैनुअल देख लो, क्योंकि हर एक कैबिनेट का थोड़ा अलग अलग पैटर्न होता है, लेकिन बेसिक सबका सेम होता है। तो यहाँ पे ये है मदरबोर्ड इंसर्ट करने का जगह, नीचे इसका पावर सप्लाई के लिए जगह है, यहाँ पे CD DVD रीडर एंड राइटर को इंस्टॉल करने का जगह है, और यहाँ पे आप हार्ड डिस्क SSD ये सब माउंट कर सकते हो, उसके लिए यहाँ पे ट्रे दिया गया है। और कुछ कैबिनेट में ये जो पोर्शन है ये पीछे की तरफ भी होता है, यहाँ पे सामने की तरफ और यहाँ पे पीछे और ऊपर की तरफ फैन इंसर्ट करने का जगह है, और इसके पीछे केबल मैनेजमेंट के लिए भी जगह है। अब देखो यहाँ पे कुछ वायर्स है, ये सब फ्रंट पैनल कनेक्टर है, मतलब सामने आपको जो मैंने दिखाया उन सबको मदरबोर्ड के साथ तो कनेक्ट करना है। जैसे ये है USB 2.0 का केबल, ये है ऑडियो का, ये है USB 3.0 का, और ये है पावर स्विच, पावर LED, हार्ड डिस्क LED और रीसेट स्विच। ये सब केबल या कनेक्टर जो भी है ये सब कुछ आपको यहाँ पे दिया गया है, इसको आपको मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करना है। अब PSU देख लो, इसके अलग अलग कनेक्टर में पावर सप्लाई होता है। पीछे की तरफ इसमें इलेक्ट्रिसिटी देना पड़ता है, एंड देन ये बाहर इसका जो भी वायर्स है उसमें ये इलेक्ट्रिसिटी को डिवाइड करता है, जिसको जितना वोल्ट का पावर चाहिए उस हिसाब से। तो ये है 24 पिन कनेक्टर, ये है CPU को पावर देने का कनेक्टर, ये है PCI एक्सप्रेस स्लॉट में जो कंपोनेंट आप इंसर्ट करोगे जैसे ग्राफिक्स कार्ड, उसको पावर देने का कनेक्टर। इस PSU में ये 2 आता है। एक और बात, जो बहुत पुराना ग्राफिक्स कार्ड आता है उसमें आपको एक्सटर्नल पावर देने की जरूरत नहीं पड़ती है। जो मिड रेंज का ग्राफिक्स कार्ड आता है उसमें कभी कभी 6 पिन पावर कनेक्टर होता है, तो वहाँ पे आप ये 6 पिन कनेक्टर इंसर्ट कर सकते हो। और जो नया ग्राफिक्स कार्ड है उसमें 8 पिन कनेक्टर चाहिए, तो इसके साथ ही आप देख सकते हो साइड में 2 एक्स्ट्रा कनेक्टर भी दिया गया है, तो आप इसको ऐसे मार्च करके एज अ 8 पिन कनेक्टर आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब ये है सेटअप पावर कनेक्टर, इससे हार्ड डिस्क, SSD, CD DVD रीडर एंड राइटर पे जो पावर चाहिए उसको वो ये सप्लाई करता है। और जो पुराना CD DVD रीडर एंड राइटर होता है उसमें नॉर्मली मोलेक्स केबल से उसको पावर चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 4 सेटअप पावर केबल है और 4 मोलेक्स केबल भी है, और मोलेक्स से आप फैन भी कनेक्ट कर सकते हो। तो ये है पूरा PSU का फंडा। अब मदरबोर्ड देख लो, थोड़ा कम्प्लेक्स आपको लग सकते हैं लेकिन एकदम सिंपल है, मैं आपको इजीली समझा रहा हूँ। मदरबोर्ड को हमेशा आपको ऐसे रखना है ताकि इसका जो IO सेक्शन है वो टॉप लेफ्ट साइड पे हो, ओके। अभी ये देखो, ये है इनपुट आउटपुट सेक्शन, यहाँ पे आपको सारी इनपुट आउटपुट डिवाइस कनेक्ट करना है बाद में। और उसके बाद ये है CPU को पावर देने का पोर्ट, तो मैं SMPS में जो केबल दिखाया था वो यहाँ पे इंसर्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो CPU इंसर्ट करने का सॉकेट है यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे आपको स्टॉक कूलर इंस्टॉल करना है। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो CPU_fan1 लिखा है, तो CPU का जो स्टॉक कूलर है उसको पावर देने के लिए ये कनेक्टर है, तो यहाँ पे वो इंसर्ट करना है। एंड देन यहाँ पे है रैम लगाने का पोर्ट, तो यहाँ पे 4 रैम आप लगा सकते हो। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो, यहाँ पे लिखा है DIMMA1, उसके बाद DIMMA2 एंड देन DIMMB1 एंड देन DIMMB2। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो 2 और 2 है इसको फास्ट लिखा गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो 4 स्लॉट है इसमें सेकंड और फोर्थ वाले में आपको पहले रैम इंस्टॉल करना है। अगर आप एक ही रैम इंस्टॉल करने वाले हो तो आपको ऑब्वियसली 2 पे या फिर 4 पे इंस्टॉल करना है। अगर आप 2 रैम इंस्टॉल करने वाले हो तो आपको 2 और 4 दोनों में ये रैम इंस्टॉल करना है। एंड देन अगर आप 3 या 4 करने वाले हो तो आपको तो पूरा के पूरा यूज करना है। और उसके बाद यहाँ पे है 24 पिन कनेक्टर, जो SMPS में मैंने आपको दिखा दिया, तो वो यहाँ पे कनेक्ट करना है। देन यहाँ पे आप देख सकते हो SATA 1, SATA 2, यहाँ पे SATA 3 और SATA 4। तो
यहाँ पे टोटल 4 सेटा केबल है। अब सेटा का 2 पोर्शन होता है, एक होता है सेटा पावर केबल और दूसरा होता है सेटा डेटा केबल। तो जो हार्ड डिस्क होता है, SSD होता है, उसमें पावर की भी जरूरत होती है और ऑब्वियसली डेटा ट्रांसफर के लिए भी उसको वायर चाहिए। तो पावर सप्लाई से उसको पावर मिलेगा जो सेटा केबल और मोलेक्स केबल के थ्रू हो जाता है, और यहाँ से उसको डेटा ट्रांसफर करने का पाथ मिलता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो JFP2, इसका नॉर्मली कोई काम नहीं है तो उसको छोड़ दो। देन यहाँ पे आओ, यहाँ पे है JFP1। तो यहाँ पे फ्रंट पैनल का जो रीसेट स्विच, पावर LED, जो हार्ड डिस्क LED, वो जो मैंने आपको दिखाया था, वो सब आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। और यहाँ पे आपको मैनुअल की जरूरत है, तो आप मैनुअल देखो और उसके बाद वो सब आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। और उसके बाद यहाँ पे है JUSB3। तो फ्रंट पैनल का जो USB 3 का जो पोर्ट है वो आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में नीचे की तरफ एक पोर्ट खाली है, तो USB 3 का जो पोर्ट है उसमें भी एक साइड ब्लैंक होगा, तो उस हिसाब से आपको वो यहाँ पे इंस्टॉल करना है। आप देख के इजीली समझ जाओगे। उसके बाद आप थोड़ा लेफ्ट साइड में आ जाओ, यहाँ पे है JUSB2 और उसके बाद और लेफ्ट साइड में है JUSB1। तो फ्रंट पैनल का जो USB कनेक्टर है वो आप इन दोनों में से किसी एक में इंसर्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी आप देख सकते हो राइट साइड में नीचे की तरफ एक पिन यहाँ पे मिसिंग है, तो USB 2.0 का भी जो कनेक्टर है उसका भी एक साइड वहाँ पे ब्लैंक होगा, तो आप वो भी देख के समझ जाओगे कि आपको ये कैसे इंसर्ट करना है। देन यहाँ पे JLPT1, तो इसका नॉर्मली कोई काम नहीं होने वाला है। उसके बाद है JTPM1, इसका भी नॉर्मली कोई काम नहीं है। देन उसके बाद और भी लेफ्ट साइड में आप यहाँ पे देख सकते हो JRGB1। तो इस मदरबोर्ड में आप RGB लाइट भी लगा सकते हो मदरबोर्ड के थ्रू, लेकिन उसका प्राइस काफी ज्यादा होता है। मैं आपको सस्ते में करना सिखा दूंगा, अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट कर दो। देन उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो सिस्टम फैन 2, और आप थोड़ा ऊपर आ जाओ, यहाँ पे है सिस्टम फैन 1। तो आप यहाँ पे मदरबोर्ड के साथ 2 एडिशनल फैन यूज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको वो यहाँ पे इंस्टॉल करना है। मैंने आपको बता दिया ना कि 2 पिन कनेक्टर, 3 पिन कनेक्टर, 4 पिन कनेक्टर, तो वो ये था, मतलब इसके साथ आपको कनेक्ट करना है। इसके साथ आप 2 पॉइंट कनेक्टर भी इंस्टॉल कर सकते हो, 3 पिन कनेक्टर भी इंस्टॉल कर सकते हो, 4 पिन कनेक्टर भी इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आप और लेफ्ट में आ जाओ, यहाँ पे है JAudio1। तो यहाँ पे जो HD ऑडियो का जो पोर्ट था, जो फ्रंट पैनल का कनेक्टर था, वो आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो यहाँ पे एक पिन मिसिंग है, तो वहाँ पे भी एक पिन मिसिंग होगा, तो उस हिसाब से आपको ये यहाँ पे इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो अभी के लिए नीचे की तरफ पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी आप थोड़ा ऊपर आ जाओ, यहाँ पे आप देख सकते हो 2 PCI Express स्लॉट है, और यहाँ पे आप देख सकते हो एक और PCI Express स्लॉट है। यहाँ पे आपको ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल करना है, और जो वाईफाई कार्ड वगैरह है वो सब आप नीचे ये जो 2 PCI Express स्लॉट है इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पे राइट साइड में देखो, यहाँ पे आपको NVMe M.2 SSD लगाने के लिए PCI Express स्लॉट है, तो आपको यहाँ पे NVMe M.2 SSD इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो ये है पूरा मदरबोर्ड का कनेक्शन, ऐसे आपको मदरबोर्ड कनेक्ट करना है। तो थियोरेटिकली आपको सब कुछ समझ में आ गया। अभी चलो पीसी बिल्ड स्टार्ट करते हैं, बट बिफोर दैट आपको क्या क्या चाहिए टू असेंबल दीज कंपोनेंट्स। यू जस्ट नीड दिस लिटिल स्क्रू ड्राइवर सेट। आई बटन पे इसका वीडियो है, तो आप वहां से जाके देख सकते हो। और एक बार PSU का जो 3 पिन प्लग है वो देख लो, अगर आप इंडिया से हो तो इंडियन प्लग यहाँ पे है कि नहीं देख लो, अगर नहीं है तो यू नीड अ कन्वर्टर लाइक दिस। तो लोकल इलेक्ट्रिक शॉप में जाके आप वो कन्वर्टर ले सकते हो, थोड़ी अच्छी क्वालिटी की लेना, दैट्स इट। सो नाउ फाइनली लेट्स बिल्ड द पीसी। सबसे पहले मदरबोर्ड को उसके बॉक्स से बाहर निकालो, एंड देन उसी का जो पेपर है उसके ऊपर मदरबोर्ड को रखो ऐसे कि लेफ्ट टॉप साइड पे इसका जो इनपुट आउटपुट सेक्शन है वो रहेगा। तो ऐसे आपको मदरबोर्ड यहाँ पे प्लेस करना है। तो सबसे पहले मदरबोर्ड में प्रोसेसर इंस्टॉल करना है, तो प्रोसेसर को अनबॉक्स कर लो और इसको हमेशा ऐसे पकड़ना। आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोसेसर के नीचे की तरफ छोटे छोटे पिन होते हैं, तो वहाँ पे आप हाथ मत लगाओ, अगर वो थोड़ा सा भी हिल जाएगा तो आपका प्रोसेसर पूरा के पूरा खराब हो जाएगा। तो आप थोड़ा संभल के इसको पकड़ना, एकदम इजीली, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये मत सोचो कि इतना महंगा है कि अगर कुछ गड़बड़ हो गया तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। बस सिंपली मैंने जैसे यहाँ पे पकड़ा ऐसे आप ठीक से पकड़ो। अब इसका जो स्टॉक कूलर है वो भी बाहर निकाल लो। अभी ये जो सॉकेट है इसके साइड पे आप एक नॉब देख सकते हो, इसको थोड़ा ऐसे करके आप इसको अनलॉक कर दो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोसेसर के लेफ्ट साइड के नीचे की तरफ एक ट्रायंगल दिया हुआ है, और यहाँ पे प्रोसेसर इंस्टॉल करने का जो सॉकेट है मदरबोर्ड पे, यहाँ पे भी आप देख सकते हो एक ट्रायंगल है। तो इन दोनों ट्रायंगल को एक तरफ रख के आपको CPU को जस्ट यहाँ पे प्लेस करना है। अब यहाँ पे आप देखो मदरबोर्ड में जो सॉकेट है CPU इंस्टॉल करने का, उसमें छोटे छोटे होल्स है, और यहाँ पे CPU के नीचे की तरफ ये छोटे छोटे पिन है। तो इन सारे पिन को एक्चुअली उन होल्स में इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो एकदम सिंपली आप सिर्फ दोनों ट्रायंगल को मैच करो, मतलब एक ही तरफ रखो और बस इसमें छोड़ दो, ठीक है। ये हो गया। अब इसको थोड़ा हिला के देख लो, ज्यादा प्रेशर मत देना, थोड़ा हिला के देख लो। अब समझ जाओगे कि ये जो भी पिन है इस CPU के नीचे, उन सारे होल्स के अंदर सही से इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। हो गया CPU इंस्टॉलेशन। अब इसको नीचे की तरफ पुश करके जैसे पहले था वैसे ही कर दो। यहाँ पे थोड़ा ज्यादा प्रेशर लगेगा तो घबराना नहीं, बस नॉर्मली प्रेस करके ऐसे लगा दो इसमें। तो हो गया CPU इंस्टॉलेशन डन। अभी यहाँ पे आपको थर्मल पेस्ट लगाना है, लेकिन इस स्टॉक कूलर में थर्मल पेस्ट ऑलरेडी प्री इंस्टॉल्ड है, तो मुझे ये लगाने की जरूरत नहीं है। आप स्टॉक कूलर चेक कर लो आपके प्रोसेसर का, अगर
उसमें थर्मल पेस्ट नहीं है तो आपको अलग से थर्मल पेस्ट खरीद के यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो अभी स्टॉक कूलर इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले मदरबोर्ड में ये जो स्क्रू है 4 स्क्रू, इसको आप अनस्क्रू कर दो। अभी ये जो स्टॉक कूलर है, ये जो स्क्रू के लिए जो होल दिया गया है यहाँ पे आप इसमें रखो और आराम से आप इन स्क्रू को टाइट कर दो, लेकिन एक ही बार में पूरा के पूरा टाइट मत कर देना। पहले एक कॉर्नर को टाइट करो, देन उसके ऑपोजिट कॉर्नर को थोड़ा टाइट करो, देन उसके साइड वाले कॉर्नर को थोड़ा टाइट करो, देन उसके ऑपोजिट साइड पे जो कॉर्नर है वहाँ पे उस स्क्रू को आप थोड़ा टाइट करो। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा करके आप चारों साइड पे एकदम स्क्रू को टाइट कर दो। अब यहाँ पे ज्यादा टाइट मत कर देना, आप समझ जाओगे वो टाइट करते वक्त कि हाँ ये सही हो चुका है अभी। ठीक है, तो CPU इंस्टॉल हो गया और उसके साथ साथ कूलर भी इंस्टॉल हो गया। अभी CPU कूलर का जो फैन है इसको मैंने आपको दिखा दिया। मदरबोर्ड में CPU फैन 1 में आपको ये इंसर्ट करना है। तो अभी यहाँ पे इंस्टॉल करना है NVMe M.2 SSD। अगर आप ये इंस्टॉल नहीं करने वाले हो तो आप ये पार्ट स्किप कर दो, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी अच्छा PC बना रहे हो तो आपको ऑब्वियसली NVMe M.2 SSD यूज करना चाहिए टू गेट द बेस्ट परफॉर्मेंस फ्रॉम योर PC। तो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया कि NVMe M.2 SSD इंस्टॉल करने का PCI Express स्लॉट कहाँ पे है। तो ये है वो PCI Express स्लॉट, यहाँ पे आपको भी इंस्टॉल करना है। अभी NVMe M.2 SSD इंस्टॉल करने के लिए एक स्क्रू चाहिए और वो स्क्रू आपको मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर ही मिलती है। ठीक है, तो अभी के लिए पहले ये SSD उसमें इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक कट है और यहाँ पे भी एक कट है, तो ऐसे आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे आप एक चीज ध्यान रखो कि यहाँ पे आप जब ये NVMe M.2 इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक 30 डिग्री का एंगल मेंटेन करना है, लगभग 30 डिग्री का एंगल मेंटेन करना है, एंड देन इसको यहाँ पे पुश करना है। हो गया, तो अभी इसको ऐसे प्रेस कर दो और यहाँ पे नीचे की तरफ आप ऑलरेडी एक स्क्रू इंस्टॉल देख सकते हो। ठीक है, और उसके ऊपर एक और स्क्रू इंस्टॉल करने का जगह है। तो इसको प्रेस करने के बाद आप मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर NVMe M.2 SSD इंस्टॉल करने के लिए जो स्क्रू है वो आपको मिलेगा, तो वो आप यहाँ पे देख के बस टाइट कर दो। तो हो गया आपका NVMe M.2 इंस्टॉलेशन कंप्लीट। ठीक है, तो अभी इसमें हीट सिंक लगाना है और हीट सिंक का ये जो कवर है उसको पहले निकालो एंड देन यहाँ पे ऐसे इसको अटैच कर दो। ठीक है, डन। ठीक है, तो अभी हमें इंस्टॉल करना है रैम। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रैम के यहाँ पे एक कट है और रैम का जो स्लॉट है यहाँ पे भी एक कट है। तो इन दोनों कट को मैच करके आपको यहाँ पे रैम इंस्टॉल करना है। रैम इंसर्ट करने के लिए ये जो स्लॉट है इसके दोनों तरफ 2 नॉब है। कुछ मदरबोर्ड में एक साइड का नॉब को आपको यहाँ पे ऐसे अनलॉक करना है और कुछ मदरबोर्ड में दोनों साइड पे जो नॉब है उसको अनलॉक करना है। तो आप थोड़ा प्रेशर देके समझ जाओगे कि एक तरफ अनलॉक करना है या दोनों तरफ अनलॉक करना है। तो आप उस हिसाब से इसको ऐसे प्रेस करके अनलॉक कर लेना। ठीक है, देन आपको यहाँ पे रैम इंसर्ट करना है। तो आपको मैंने यहाँ पे पहले ही दिखा दिया कि मैं यहाँ पे 2 रैम इंस्टॉल करने वाला हूँ, तो मुझे 2 और 4 नंबर स्लॉट पे इंस्टॉल करना है। क्यों इंस्टॉल करना है मैंने आपको पहले बता दिया। तो अभी 2 नंबर स्लॉट पे रैम को ऐसे आप रखो और दोनों तरफ आप ऐसे पुश कर दो। बस आपको क्लिक की आवाज आएगी एंड देन ये जो नॉब था अनलॉक किया था आपने वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। ठीक है, अगर दोनों तरफ है तो दोनों तरफ एक साथ लॉक हो जाएगा, अगर एक तरफ है तो एक तरफ वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा जब आप इसको प्रेस करोगे। तो मतलब आपका रैम इंस्टॉल करना सही से हो गया। ठीक है, तो सेम प्रोसेस एक और रैम मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया। तो बेसिकली मदरबोर्ड का काम अभी के लिए खत्म हुआ है। अभी हमें इस मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर हमें इंसर्ट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले आप कैबिनेट का सामने की तरफ जो पोर्शन है वो ओपन कर लो और आपको कैबिनेट के अंदर एक बॉक्स या एक पाउच जैसा कुछ मिलेगा जिसके अंदर इसका जो भी स्क्रू आपको चाहिए, ये मदरबोर्ड, SSD, हार्ड डिस्क, ये सब इंस्टॉल करने के लिए वो सब कुछ आपको मिलेगा। और मदरबोर्ड का जो मैनुअल है आप उसके अंदर देख सकते हो कि कौन सी स्क्रू कितनी अमाउंट की यहाँ पे दिया गया है। तो आप उस हिसाब से, ये मेरी रिकमेंडेशन आप बोल सकते हो, मेरा प्रोसेस आप बोल सकते हो। तो ये जो भी स्क्रू आपको मिलेगा वो सब आप उसके ऊपर रख दो ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि ये स्क्रू मतलब इसके लिए आपको चाहिए। तो ये आपको आइडेंटिफाई करना है एंड देन आपको वहाँ पे रखना है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तो अभी आपको कैबिनेट के पीछे की तरफ इंस्टॉल करना है IO शील्ड। तो IO शील्ड आपको मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर मिलेगी और उसके एक साइड पे आपको प्रिंटेड कुछ लिखा मिलेगा। तो उस साइड को आपको बाहर की तरफ रखना है और यहाँ पे आपको उसको एडजस्ट करना है। धीरे धीरे आपको थोड़ा प्रेशर देना पड़ेगा, यहाँ पे थोड़ा ज्यादा प्रेशर देना पड़ेगा, लेकिन धीरे धीरे आप थोड़ा थोड़ा करके चारों तरफ प्रेशर देते रहो और वो वहाँ पे फिट हो जाएगा। और यहाँ पे थोड़ा ध्यान से ये करना। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हो मदरबोर्ड को कैबिनेट के यहाँ पे इंस्टॉल करना है और यहाँ पे छोटे छोटे स्टैंड ऑफ दिया गया है। अभी ये ATX फॉर्म फैक्टर के लिए ये जो कैबिनेट है वो बनाया गया है और ये मदरबोर्ड ATX फॉर्म फैक्टर पे नहीं है, उससे छोटा है। तो उसके लिए ये एक्स्ट्रा एक स्टैंड ऑफ दिया गया है। तो इसको आपको सिंपली यहाँ पे दे के टाइट कर देना है। ठीक है, उससे पहले आप मदरबोर्ड को यहाँ पे रख के आप देख सकते हो कि ये स्टैंड ऑफ एक्चुअल आपको कहाँ पे लगाना है।
तो अभी मदरबोर्ड को फाइनली यहाँ पे इंस्टॉल करना है। तो सिंपली बस यहाँ पे आईओ शील्ड के साथ मैच करके आप इसको यहाँ पे धीरे धीरे रखो। देन आप पीछे की तरफ देखो, जो आईओ शील्ड है और मदरबोर्ड का जो आईओ सेक्शन है वो एकदम मैच हो गया कि नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हो छोटे छोटे जो पिन होता है कैबिनेट में, वो मदरबोर्ड के इन सारे होल्स के थ्रू निकल के आ गया कि नहीं। और जो स्टैंड ऑफ है वो भी यहाँ पे जो होल है वो एकदम उस हिसाब से अलाइन हो चुका है कि नहीं। अभी मदरबोर्ड का जो स्क्रू है वो आप ले लो और यहाँ पे एक एक करके स्क्रू करने का जितनी भी जगह है वहाँ पे आप स्क्रू को टाइट कर दो। हो गया आपका मदरबोर्ड इंस्टॉलेशन। अभी आपको इसमें फैन लगाना है। अगर आप फैन नहीं लगा रहे हो तो आपको ये पार्ट स्किप करना पड़ेगा, लेकिन देख लो। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको इसका जो फ्रंट पैनल है उसको खोलना पड़ेगा। अगर आपका जो कैबिनेट है उसमें अगर फ्रंट पैनल नहीं है तो अंदर से आप फैन को खोल सकते हो, लगा सकते हो। तो वो कैबिनेट के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप कैबिनेट को देख के और उसका जो यूजर मैनुअल है उसको देख के आपको ये समझना होगा। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक फैन है, लेकिन मैं इस फैन को निकल के 4 नया फैन लगाने वाला हूँ। और यहाँ पे आप एक चीज देखो, आपको कैसे पता लगेगा कि फैन का जो एयर फ्लो है वो किस तरफ होगा। तो कुछ फैन के साइड पे आपको ऐसे कुछ डायरेक्शन दिखाएगा कि इस तरफ इसका एयर फ्लो होगा, और कुछ फैन में ये डायरेक्शन नहीं होता है। तो वहाँ पे आपको देखना होगा कि फैन का जो स्टिकर है वो किस तरफ है। जिस तरफ वो स्टिकर होगा तो एयर फ्लो उस तरफ होगा। तो अभी उस हिसाब से आपको ये फैन यहाँ पे इंसर्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पे सामने की तरफ से हवा को खींच के अंदर लेके जाऊंगा और अंदर से हवा को बाहर निकालूंगा पीछे और ऊपर जो फैन मैं लगाने वाला हूँ उसके मदद से। तो सामने की तरफ से मुझे हवा को अंदर खींचना है, तो इसके लिए इसका जो स्टिकर है मुझे वो अंदर की तरफ रखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं 2 फैन इंस्टॉल करने वाला हूँ और एकदम सिंपल है इसको इंस्टॉल करना। और यहाँ पे इस फैन में वाइब्रेशन को रोकने के लिए यहाँ पे कुछ रबर जैसा कुछ है, तो उन सबको यहाँ पे बस लगाना है। और इसका जो स्क्रू है वो आपको कैबिनेट के बॉक्स के अंदर भी मिलती है और फैन का जो बॉक्स है उसके अंदर भी आपको मिलती है। तो ये डिपेंड करता है कि कौन सी स्क्रू आपको चाहिए। तो सारी स्क्रू आपके पास होता है, ठीक है, तो घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो सामने की तरफ 2 फैन और पीछे और ऊपर मैं 2 फैन लगाने वाला हूँ। तो उन दोनों फैन से मैं हवा को बाहर निकालने वाला हूँ। तो उसका जो स्टिकर है मुझे वो बाहर की तरफ रखना है ताकि उसका जो एयर फ्लो है वो बाहर की तरफ हो। ठीक है, तो हो गया 4 फैन इंस्टॉल्ड। अभी केबल मैनेजमेंट के लिए कैबिनेट के पीछे की तरफ जो कंपार्टमेंट है उसका जो स्क्रू है आप उसको अनस्क्रू करो और वो वाला पोर्शन ओपन कर दो। तो अभी आपका कैबिनेट कुछ इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ तक हमने अभी तक कंप्लीट किया है। तो अभी हमें इसमें पावर सप्लाई लगाना है। पावर सप्लाई आप अनबॉक्स कर लो और इसके बॉक्स के अंदर इसका जो स्क्रू है जो आपको चाहिए इसको वहाँ पे लगाने के लिए वो आपको मिलेगा। और यहाँ पे PSU के नीचे की तरफ आप देख सकते हो यहाँ पे इसका फैन है और यहाँ पे कैबिनेट के नीचे की तरफ एयर वेंटिलेशन आपको मिलेगा। तो ये जो फैन है वो आपको नीचे की तरफ रखना है। ठीक है, तो उस हिसाब से आपको ये यहाँ पे इंसर्ट करना है और उसके बाद इसका जो स्क्रू है उससे इसको टाइट कर देना है और इस पे आपको थोड़ा ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो आपका PSU यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी आपको इंस्टॉल करना है हार्ड डिस्क। तो उसके लिए ये जो ट्रे है, एक ट्रे को आप बाहर निकालो और उसके बाद आप हार्ड डिस्क को इसमें रखो। हार्ड डिस्क के नीचे की तरफ आपको कुछ स्क्रू होल मिलेगा, तो वो सब आप एकदम उस हिसाब से अलाइन करके आपको वो वहाँ पे इंसर्ट करना है। और इसका जो सेटा कनेक्टर है वो पीछे की तरफ होगा। ठीक है, तो अलाइन करने के बाद आप इसको स्क्रू से टाइट कर दो। इसका जो स्क्रू है वो कैबिनेट के अंदर मिलती है, जो मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया था, जो यूजर मैनुअल के ऊपर मैंने रखा था। ठीक है, तो वहाँ से ले लो और यहाँ पे हार्ड डिस्क को स्क्रू से टाइट कर दो और उसके बाद इस ट्रे को वापस इसके अंदर रख दो और इसको आप यहाँ से अनलॉक करके CD DVD रीडर एंड राइटर अगर आप लगाना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको इंसर्ट कर सकते हो। अभी इंस्टॉलेशन का काम आपका कंप्लीट हो चुका है लगभग। तो अभी ये फ्रंट पैनल को यहाँ पे वापस लगा दो। तो अभी आपको ग्राफिक्स कार्ड लगाने के अलावा बाकी इंस्टॉलेशन का काम कंप्लीट हो चुका है। तो अभी आपको इसका जो वायर्स है वो आपको अभी कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले कनेक्ट करना है 24 पिन कनेक्टर। PSU के साथ जो भी कनेक्टर है केबल मैनेजमेंट का जो कंपार्टमेंट है पीछे की तरफ उधर दे दो और वहाँ से एक एक करके आप वायर लेके आपको वहाँ पे कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले 24 पिन कनेक्टर यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया। अभी आपको CPU को पावर देने का जो केबल है उसको कनेक्ट करना है। तो उसको यहाँ से ले लो और पीछे की तरफ से बाहर निकाल लो। आपको एक चीज़ समझ में तो आ रहा है ना कि कौन सी केबल का नाम क्या है, कौन सी कनेक्टर का नाम क्या है। एक्चुअली उस कनेक्टर पे ही लिखा होता है। ठीक है, तो आप इजीली देख के सब कुछ समझ जाओगे। तो आपको वो ऊपर की तरफ जहाँ पे मैंने आपको पहले दिखा दिया था CPU को पावर देने का जो पोर्ट है वहाँ पे आपको इसको कनेक्ट करना है। सिंपल।
अभी हार्ड डिस्क पे सेटा पावर और सेटा डेटा केबल को कनेक्ट करना है। तो PSU से जो सेटा पावर केबल आता है मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया, इसके साथ 4 या 5 आता है, तो उसका कोई भी एक ले लो। पीछे की तरफ यहाँ पे आ जाओ, सिंपली आप उसको इंसर्ट कर दो और सेटा पावर केबल जो आपको मदरबोर्ड के बॉक्स के अंदर मिलती है, वो नॉर्मली आपको 2 मिलती है, तो उससे एक ले लो और यहाँ पे आप उसको इंसर्ट कर दो और इसका जो एक और साइड है वो आप मदरबोर्ड पे सेटा 1 पे इंसर्ट कर दो, ठीक है। और इसके साइड पे छोटे छोटे कट होते हैं, तो आप इजीली समझ जाओगे कि आपको कैसे इंसर्ट करना है। तो हो गया हार्ड डिस्क इंस्टॉलेशन। अभी आपको कनेक्ट करना है फ्रंट पैनल का जितने भी केबल है वो सब। तो याद करो, अभी सबसे पहले यहाँ पे JUSB 3, यहाँ पे आपको USB 3.0 का जो कनेक्टर है वो यहाँ पे इंसर्ट करना है। एक ब्लैंक पिन है तो उस हिसाब से आपको मैच करके इंसर्ट करना है। देन JUSB 1 एंड JUSB 2 किसी भी एक पोर्ट में आप USB वाला इंसर्ट कर दो। देन HD ऑडियो के लिए J ऑडियो का एक पोर्ट है एकदम लेफ्ट में, तो वो आप यहाँ पे इंसर्ट कर दो। यहाँ पे दिखाना थोड़ा मुश्किल है, इसके लिए मैंने आपको पहले ही डिटेल्स में आपको दिखा दिया। अब PC बिल्ड का सबसे ज़्यादा मुश्किल काम आपको करना है और वो है फ्रंट पैनल का जो हार्ड डिस्क LED, जो रीसेट स्विच, पावर LED, जो पावर स्विच, ये सब है, उसका कनेक्टर को मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट करना है। और ये JFP2 का जो सेक्शन है मैंने आपको दिखा दिया था, तो वहाँ पे आपको इंसर्ट करना है और बहुत मुश्किल काम है, आपको ध्यान से करना है। सबसे पहले आप मदरबोर्ड का जो मैनुअल है वो ओपन कर लो। मैं यहाँ पे मदरबोर्ड का मैनुअल बोल रहा हूँ, नॉर्मली मदरबोर्ड का मैनुअल उसके बॉक्स के साथ नहीं आता है आजकल, तो आप इसको ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लो मैनुअल। और उसके बाद आप JFP2 वाला जो सेक्शन है वहाँ पे आप देखो कि आपको कैसे लगाना है। नॉर्मली ऐसे आपको लगाना है, मैं आपको दिखा देता हूँ। JFP2 में ऊपर की तरफ 4 पिन और नीचे की लाइन में टोटल 5 पिन होता है। टोटल यहाँ पे 9 पिन होता है और नीचे की तरफ एकदम राइट साइड वाला जो पिन है उसका कोई यूज नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले आप हार्ड डिस्क LED का जो कनेक्टर है उसको ले लो और यहाँ पे जो लिखा है HDD LED, इसको आपको नीचे की तरफ रखना है और JFP2 का नीचे की लाइन पे लेफ्ट साइड पे जो 2 पिन है ये आपको वहाँ पे कनेक्ट करना है। देन उसके बाद आप ले लो रीसेट स्विच, इसको आपको लगाना है हार्ड डिस्क LED का जो कनेक्टर आपने जहाँ पे लगाया उसके राइट साइड में जो 3 पिन है उसमें पहला 2 पिन जो है वहाँ पे आपको ये इंसर्ट करना है। और स्विच का कोई पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता, तो आप कैसे भी करके इसको वहाँ पे लगा सकते हो। उसके बाद आपको इंसर्ट करना है पावर LED, इसका पॉजिटिव और नेगेटिव होता है। इसको आपको इंस्टॉल करना है JFP2 के ऊपर जो 4 पिन है उसके लेफ्ट वाले 2 पिन में, और ये जो प्लस वाला है ये जाएगा लेफ्ट में और जो माइनस वाला है वो जाएगा राइट में। तो इसको भी यहाँ पे कनेक्ट कर दो। देन बाकी है पावर स्विच, और अगेन स्विच का कोई पॉजिटिव नेगेटिव नहीं होता, तो आप कैसे भी करके इसको वहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है। तो जो 2 पिन खाली है ऊपर की लाइन पे वहाँ पे आप इसको कनेक्ट कर दो। इतना भी ज्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ा कॉम्प्लेक्स आपको लग सकता है, तो आप मैनुअल देख लो और उस हिसाब से आप ठीक से लगा दो। और अगर जरूरत है तो इस पार्ट को आप दोबारा देख लो। और ये जो कनेक्टर है, छोटे छोटे कनेक्टर है, तो इन सबको एक साथ रखने के लिए आप एक सेलो टेप की मदद से सबको एक साथ मार्च करके रख सकते हो। अभी हमें यहाँ पे फैन इंसर्ट करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पीछे की तरफ जो फैन है वो सिस्टम फैन 1 का जो पिन है मदरबोर्ड पे उससे सबसे नजदीक है, तो मैंने सिंपली उसको यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। अब बाकी जो 3 फैन है उसमें से फ्रंट साइड के टॉप पे जो फैन है उसका जो कनेक्टर है आप वो देख सकते हो। यहाँ पे मदरबोर्ड का जो सिस्टम फैन 2 का पोर्ट है वहाँ तक वो केबल नहीं पहुँच रहा है, तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट नहीं कर सकते। और कोई भी फैन का जो कनेक्टर है वो यहाँ तक नहीं पहुँच रहा है, तो हम इसको सिंपली मदरबोर्ड के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते। हम इसके लिए पावर सप्लाई में जो मोलेक्स कनेक्टर है मैंने आपको पहले ही दिखा दिया, उसके साथ कनेक्ट करना है। तो इस कनेक्टर से मोलेक्स कनेक्टर तक एक कन्वर्टर आपको चाहिए। लकीली मेरा जो फैन है इसके बॉक्स के साथ ही 3 पिन कनेक्टर टू मोलेक्स कनेक्टर आता है, तो मैंने सिंपली यहाँ पे वो कन्वर्टर लगा दिया और ये मोलेक्स केबल को पावर सप्लाई का जो मोलेक्स केबल है उसके साथ सिंपली ऐसे कनेक्ट कर दिया, ठीक है। तो ऐसे आपको बाकी 2 फैन के साथ भी करना है। तो आप समझ रहे हो ना कि आपको यहाँ पे थोड़ा रिसर्च करना है। आप जो फैन खरीद रहे हो उसमें आपको कौन सी कनेक्टर मिलती है और उस कनेक्टर के लिए आपके मदरबोर्ड पे इनफ पोर्ट है कि नहीं। अगर है तो सही है, अगर नहीं है तो उसके लिए आपको अलग से कन्वर्टर लेना पड़ेगा, जैसे यहाँ पे 2 पिन टू मोलेक्स कनेक्टर, तो ऐसे आपको वो कनेक्टर लेना है। तो आपको ऑब्वियसली थोड़ा रिसर्च करना है। और अगर आपको एग्जैक्ट ऐसा एक PC बिल्ड करना है तो डिस्क्रिप्शन में हर एक कंपोनेंट का लिंक है, तो आप वो सब ले सकते हो। लेकिन अगर आप कुछ दूसरा कर रहे हो तो आपको ऑब्वियसली उसके ऊपर रिसर्च करना पड़ेगा। मैंने सब रिसर्च करके ये वीडियो बना रहा हूँ। अभी लास्ट एक काम बाकी है और वो है ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल करना, और ये बहुत ही ईजी स्टेप है। सबसे पहले आप देख लो ग्राफिक्स कार्ड लगाने का जो PCI एक्सप्रेस स्लॉट है उसके लेफ्ट साइड में आप देखो यहाँ पे कुछ कवर है, तो यहाँ से आपको 2 कवर निकालना है, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड का जो आउटपुट सेक्शन है वो यहाँ से बाहर निकलता है। तो उसके लिए आपको यहाँ से 2 कवर को निकालना है। उसके लिए यहाँ पे जो स्क्रू है उसको अनस्क्रू करो और उसके बाद यहाँ पे दोनों स्क्रू को भी अनस्क्रू कर दो और यहाँ से ये जो 2 कवर है इसको बाहर निकाल लो, ठीक है। तो अभी ग्राफिक्स कार्ड हमें यहाँ पे इंसर्ट करना है और इस ग्राफिक्स कार्ड में अलग से पावर देना पड़ता है। PSU का जो PCI एक्सप्रेस स्लॉट पे पावर देने का जो मैं 2 पोर्ट दिखाया था उसमें से एक पोर्ट इसमें इंस्टॉल करना पड़ेगा, और ये 8 पिन कनेक्टर है, ठीक है। तो ग्राफिक्स कार्ड का जो पिन है एक प्लास्टिक की मदद से वो कवर्ड रहता है, तो उसको
इसको वहाँ से खींच लो एंड देन ग्राफिक्स कार्ड पे जितना भी वो प्लास्टिक वगैरह है वो सब निकाल लो। मैंने पहले निकाल लिया जो भी प्लास्टिक वगैरह था इसमें। तो अभी PCI एक्सप्रेस स्लॉट का रैम के स्लॉट की तरह ही इसमें भी वो एक नॉब होता है, तो आप सिंपली देख लो कि वो अनलॉक है कि नहीं। अगर अनलॉक नहीं है तो आप सिंपली उसको प्रेस करके अनलॉक कर दो एंड देन ग्राफिक्स कार्ड को आप सिंपली ऐसे इंसर्ट कर दो। एकदम ईजी स्टेप है, सिंपली आप इसको इंसर्ट कर दो। ठीक है, इंसर्ट हो गया। यहाँ पे भी आपको एक क्लिक की आवाज़ आएगी और जो नॉब हमने अनलॉक किए थे वो भी ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। ठीक है, तो ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉलेशन हो गया। अभी इसको स्क्रू से टाइट करना है, तो जो स्क्रू मैंने यहाँ से निकाला था उसको वापस यहाँ पे देके टाइट कर देना है। ठीक है, और उसके बाद इसका जो कवर है वो भी यहाँ पे स्क्रू से टाइट कर दो। तो ठीक है, यहाँ से इस सिस्टम का जो डिस्प्ले आउटपुट है वो यहाँ से निकलता है। इसमें 4 डिस्प्ले पोर्ट है, मैंने पिछले वाले वीडियो में आपको सब कुछ बता दिया था। आप मदरबोर्ड का जो डिस्प्ले आउटपुट है वहाँ से भी डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो, लेकिन उसके लिए आपके प्रोसेसर में इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड होना चाहिए। लेकिन अगर आप ग्राफिक्स कार्ड इंस्टॉल कर रहे हो तो आपको ग्राफिक्स कार्ड का जो डिस्प्ले आउटपुट है वहाँ से आपको डिस्प्ले आउटपुट लेना है। तो अभी ग्राफिक्स कार्ड को पावर चाहिए, तो उसके लिए PSU से जो PCI एक्सप्रेस स्लॉट को पावर देने का जो 6 पिन या 8 पिन कनेक्टर जो है उसको आपको सिंपली वो मार्च करके यहाँ पे आपको ऐसे कनेक्ट करना है। देख के समझ जाओगे कि आपको कौन सी डायरेक्शन में इसको इंसर्ट करना है। सिंपल। तो आपका सिस्टम एकदम रेडी हो चुका है, सारे कंपोनेंट अपने अपने जगह पे लग चुके हैं। अभी इसमें सिर्फ पावर देना है एंड देन ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है और ये PC स्टार्ट हो जाएगा। अभी मैं इस PC में RGB लाइट लगाने वाला हूँ बहुत सस्ते में, 150 से 200 रुपये के अंदर। मैंने आपको पहले बता दिया। अगर आपको जानना है कि आपको कम से कम प्राइस में आप अपने कैबिनेट के अंदर RGB लाइट कैसे लगा सकते हो तो आप कमेंट करो। इस वीडियो में मैं वो नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये PC बिल्ड का कोई पार्ट नहीं है। ठीक है, मैं यहाँ पे Windows 10 इंस्टॉल करने वाला हूँ, तो आप सिंपली Windows 10 का एक फ्लैश ड्राइव बना लो और उसको आप USB पोर्ट में इंसर्ट कर दो और उसके बाद आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लो। बहुत ही आसान है। तो चलो अभी इसको पावर देते हैं और जो इनपुट आउटपुट डिवाइस है जैसे मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस वो सब इसमें इंसर्ट कर देते हैं। So now power switch on, PSU का भी power switch on and cabinet का भी power switch on। तो अभी आपको यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है। क्यों इंस्टॉल करना है अगर आपको मैं आसान भाषा में समझाऊँ तो अभी इसमें जो भी कंपोनेंट है उन सबको पता नहीं कि वो सब कौन है और इसके साथ क्या क्या कंपोनेंट अटैच्ड है और उन सब का काम क्या है। तो ये कोई भी काम नहीं कर पाएगा, कुछ भी आपको नहीं दिखा पाएगा। सिर्फ मदरबोर्ड और ग्राफिक्स कार्ड का जो मदरबोर्ड है उन दोनों का जो बायस है, जो रोम होता है, उनको पता है कि वो कौन है और उनको इनिशियली पता है कि उनको क्या काम करना है और सिर्फ बायस मेनू दिखाना है। ठीक है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने से क्या होता है, इसमें जो भी कंपोनेंट होता है उन सबको पता चल जाता है कि वो सब कौन है, उनके साथ क्या क्या डिवाइस अटैच्ड है और उनका काम क्या है। हम जब इसके साथ इनपुट आउटपुट डिवाइस इंस्टॉल करेंगे तो इनको सारी इनपुट आउटपुट डिवाइस के बारे में पता होगा, हार्ड डिस्क, एसएसडी, सब चीज़ों के बारे में इस सिस्टम को पता होगा और उसको पता होगा कि इसका काम क्या है। तो जैसे हम कीबोर्ड माउस से कोई इनपुट देंगे तो वो उस हिसाब से वो ऑपरेशन करेगा एंड देन उसका जो आउटपुट है वो मॉनिटर पे दिखाएगा। तो कंप्यूटर पे हम यही तो काम करते हैं ना, तो उसके लिए हमें ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है। ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको जाना है मदरबोर्ड और ग्राफिक्स कार्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके इसका जो भी ड्राइवर है, जो भी यूटिलिटी है वो सब आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। और अगर कुछ बायस अपडेट भी आता है तो वो भी आपको इंस्टॉल करना है। बायस अपडेट थोड़ा एडवांस लेवल है, अगर आप नहीं करना चाहते हो तो कोई बात नहीं, आप सीख सकते हो, सीख के आप वो बाद में कर सकते हो। मैं उसके ऊपर भी वीडियो शायद बाद में कभी बनाऊंगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप कमेंट करो, अगर आप लोग चाहते हो तो मैं डेफिनेटली उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा। उसके साथ साथ आपका विंडोज़ का जो भी अपडेट है वो भी आपको करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट खर्च होने वाला है। और उसके बाद आपको एक छोटा सा काम करना है। अगर आप एक से ज़्यादा डिवाइस यूज़ करने वाले हो, जैसे मैं यहाँ पे NVMe M.2 SSD एक यूज़ कर रहा हूँ, उसके साथ साथ एक हार्ड डिस्क भी यूज़ कर रहा हूँ, तो उस वक्त आपको फाइल मैनेजर में वो नहीं दिखाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको कंप्यूटर मैनेजमेंट ऑन करना है और उसके बाद आपको जाना है डिस्क मैनेजमेंट पर और उसके बाद आपको ऑप्शन दिखाएगा ऑटोमेटिकली। तो आपको वहाँ पे 2 ऑप्शन मिलेगा, एक होगा MBR और दूसरा होगा GPT। तो आप कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। नॉर्मली GPT मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, उसके बाद ओके एंड देन यहाँ पे आप देख सकते हो एक पार्टीशन रेडी हो चुका है। लेकिन अभी भी आप यहाँ पे देख सकते हो फाइल मैनेजर पे वो हार्ड डिस्क नहीं दिखा रहा है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे ये जो अनएलोकेटेड स्पेस है, यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर डिस्क 0 पर 2 TB का हार्ड डिस्क है। तो यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको न्यू सिंपल वॉल्यूम पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है और उसके बाद आप जितना भी इसका पार्टीशन करना चाहते हो उस हिसाब से आप कितनी MB की साइज रखने वाला वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो आप कैलकुलेट करके उस हिसाब से आपको वहाँ पे वो लिखना है एंड देन नेक्स्ट करना है। मैं यहाँ पे 1 TB का एक ड्राइव बना रहा हूँ और उस ड्राइव के लिए एक लेटर भी असाइन करना है। मैं यहाँ पे जैसे D कर रहा हूँ और उसके बाद ये फाइल सिस्टम
मैक्सिमम DFS होगा या क्या होगा वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। वॉल्यूम का नाम क्या होगा वो भी आप यहाँ पे दे सकते हो और देन आप नेक्स्ट कर दो और उसके बाद आप फिनिश कर दो। तो एक ड्राइव यहाँ से रेडी हो चुका है। अभी भी आप देख सकते हो बाकी जो स्पेस है वो अभी तक एलोकेट नहीं हुआ है, तो वो भी आपको एलोकेट करना पड़ेगा। तो वापस आपको अनएलोकेटेड पे राइट क्लिक करना है एंड देन न्यू सिंपल वॉल्यूम वापस, और सेम प्रोसेस आप ऐसे करके जो भी अनएलोकेटेड स्पेस है आप उसको एलोकेट कर सकते हो। तो अभी आपका कंप्यूटर एकदम रेडी हो चुका है। अभी आप करो काम, और हाँ, अपडेट जो भी है और जो ड्राइवर सॉफ्टवेयर है वो सब आप इंस्टॉल कर लेना। हर एक चीज़ आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी, तो आप सब कुछ इंस्टॉल कर लो। तो अभी आपका कंप्यूटर सिस्टम पूरा रेडी हो चुका है। और ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे इंस्टॉल करना है उसके ऊपर यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो है, आप कोई भी एक वीडियो देख लेना अगर आपको कहीं पे कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो, और उसके बाद आप आराम से कर सकते हो। बहुत ही ईजी है, सब कुछ सिंपल स्टेप है। तो ऐसे आप अपना PC खुद बिल्ड कर सकते हो। तो मैंने आपको सिखा दिया PC बिल्ड कैसे करना है, क्या क्या कंपोनेंट आपको चाहिए, क्यों चाहिए, सब कुछ इतने डिटेल में आपको यूट्यूब पर शायद कोई भी वीडियो नहीं मिलेगी। एनीवे दैट्स अ डिफरेंट थिंग। अगर आपको वीडियो पसंद है, अगर आपको नया कुछ सीखने को मिला है, अगर आपको नया कुछ जानने को मिला है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो पे एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इफ़ यू वांट टू लर्न समथिंग न्यू देन यू शुड डेफिनेटली सब्सक्राइब टू दिस चैनल, ओके। और अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, क्वेश्चन है, तो आप डेफिनेटली कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं जल्द से जल्द आपकी मदद करने की कोशिश करूंगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आप सब लोग अच्छे रहे, स्वस्थ रहे एंड ऑलवेज बी हैप्पी एंड कीप स्माइलिंग। थैंक यू।